हेलो गाइस, कैसे हैं आप और कैसा लग रहा हूं मैं। दोस्तों आज का वीडियो एक इंटरेस्टिंग टॉपिक पे है, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे लंबे समय से हैं तो आपको पता होगा मैंने पिछले वीडियो में एक वीडियो अपलोड किया था जो हाई वोल्टेज आर के कारण से एक कैंडल डांस करता था। ठीक है, वो कैंडल असल में एक हाई वोल्टेज से करता था, इसलिए हर कोई उसे ट्राई नहीं कर सकता था। तो दोस्तों मैं उससे भी अच्छा एक वीडियो आज लेकर आया हूँ। तो दोस्तों उसका टॉपिक है जो आप अभी थंबनेल देख के यहाँ पे आए हैं और टाइटल पढ़ के आए होंगे, तो फिर भी मेरा फ़र्ज़ है बताना। तो मैं बताता हूँ कि आज हम एक डांसेबल कैंडल बनाने वाले हैं, वो भी म्यूज़िकल रिएक्टिव, यानी कि जैसा म्यूज़िक होगा वैसा ये डांस करेगा इसका कैंडल का फ्लेम। ठीक है, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों डांसिंग रिएक्टिव कैंडल बनाने के लिए हमें ज़्यादा चीज़ों की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। सबसे पहले तो हमें कैंडल की तो आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि मैं कैंडल के फ्लेम से ही इसको डांस करवाने वाला हूँ। ठीक है, तो इस कैंडल के फ्लेम से मैं डांस करवाना है। और सबसे दूसरा इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है स्पीकर। ठीक है, क्योंकि इसी के वाइब्रेशन से मैं इसको डांस करवाने वाला हूँ। ठीक है, तो एक स्पीकर ले लेना है, छोटा बड़ा जैसा भी स्पीकर रहेगा काम चल जाएगा। ठीक है, ये देखिए मेरा ये जुगाड़ू स्पीकर है, मैं इससे काम चलाऊंगा। इसके वाइब्रेशन से मैं कैंडल को डांस करवाऊंगा। उसके दो तरीके हैं दोस्तों। पहला तरीका तो यही है कि ये इस तरह रखिए स्पीकर और यहाँ पे कैंडल को जला दीजिए। ठीक है, ये इस तरीका से। तो मैं पहले इसको इस तरह चलाऊंगा, ये देखिए जल गया। उसके बाद हम इसको गाना का बजाऊंगा और देखूंगा इसका इफेक्ट क्या होता है। और उसके बाद पहले सुन लीजिए दूसरा टेक्निक क्या है। दूसरा टेक्निक इसके ये देखिए स्पीकर है, इसके ऊपर मैं इस तरह से कैंडल को रख दूंगा, ये देखिए, और मैं गाना बजाऊंगा। इसका इफेक्ट आपको कैसा लगेगा वो आपको दिखाऊंगा। ठीक है, तो चलिए गाना को स्टार्ट करते हैं और इसका इफेक्ट को हम देखते हैं। ठीक है, Speaker check.